दोस्तों, आप लोग कैसे हो। मैं किसान छात्र मजदूर संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष प्रकाश कुमार आप लोगों की कुशलता के लिए परमपिता परमेश्वर से मनाते रहता हूं कि आप लोग सकुशल रहें। साथ ही मैं कहना चाहता हूं कि जितने भी बिहार के किसान हैं, मैं सारे किसानों की दुर्दशा से वाकिफ़ हूं। आज जो खाद है 260 के बोरा, उनको ब्लैक से बेच करके नेपाल में, और आज जो है किसानों को कहा जाता है कि 260 वाले खाद के साथ आपको जो है अनेक तरह के एक्स्ट्रा सामान लेने पड़ेंगे, अन्यथा खाद नहीं देंगे। ये गलत बात है। इस पर आप सभी लोग एकजुट होइए। सारे देश के किसान से मैं कहूँगा कि आप समुचित समय पर जो है अपना खाद बीज अगर मुहैया सरकार नहीं करा रही है तो उसके लिए लड़िए। आपकी फसल क्षति समय पर नहीं मिल रही है, उसके लिए लड़िए। किसान सलाहकार आपको आम आवाम तक सूचना नहीं दे रही है, इसके लिए एकजुट होइए और लड़िए। मैं बता दूं, जिला में कृषि कार्यालय है, प्रखंड कृषि कार्यालय है, सभी जगह लोग बैठे हुए हैं। आपको लग रहा होगा कि किसानों की जितनी भी चीज़ है, अच्छे किस्म की बीज, रियायती बीज, अनुदानित मूल्य पर दिए हुए बीज, एक भी किसान को नहीं मिल पाता। किसान दर बदर के ठोकरे खाते रहते हैं, उनकी फसल क्षति उनको नहीं मिलती है, किसानों को बीज नहीं मिलती है, और सब कुछ साइड से यानी पेज पर ही खाना पूर्ति हो जाती है। इसलिए मैं तमाम किसान भाइयों साथियों से अनुरोध करना चाहूँगा, आप लोग जगिए और दूसरे को जगाइए भी। मैं किसान छात्र मजदूर संगठन के राष्ट्रीय अध्यक्ष आपको हमेशा साथ दूंगा, आपके साथ हैं, पूरे देश लेवल पे आपके साथ लड़ेंगे। जय हिंद, जय भारत।